तो ना क्या मैं आपके मुंह पर पाद सकता हूँ? मैंने लोगों को मेरा पाद बेचता हूँ। एक नंबर। हेलो गाइज, मैं हूँ आपका दोस्त एजे और मैं लेकर आया हूँ आपके लिए न्यू कॉमेडी भरा तूफानी प्रैंक दोस्तों, जिसका नाम आपने थंबनेल में तो देखा ही होगा। वीडियो चालू करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपने मेरे पहले प्रैंक नहीं देखे होंगे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर देखेगा। मैं मिलता हूँ आपको इस वीडियो के एंडिंग में, तब तक के लिए लेट्स स्टार्ट गाइज। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। भैया जी, मैंने लोगों को मेरा पाद बेचता हूँ। क्या बोला तूने? मेरा पाद बेचता हूँ। क्या आप खरीद कर सूंघना चाहेंगे? नहीं नहीं। सूंघ लो यार, अच्छे मजा आ जाएगा आपको। बड़ा हरामी हो बेटा। भैया एक मिनट, कहाँ से हो आप? हाँ, तो ना क्या मैं आपके मुंह पर पाद सकता हूँ? मुंह पर पाद सकता हूँ? इधर आओ ना भैया। क्या हुआ भैया? मैं आपके मुंह पर पादना चाहता हूँ, क्या आप मेरा पाद सूंघना चाहेंगे? नहीं। सूंघ लो यार। यहाँ पे जिसको भी आना पड़ता है ना तो उसको मेरा पाद सूंघना पड़ता है। क्या ये भगवान क्या जुल्म है? पता है क्या आप सूंघना चाहोगे? नहीं भैया। सूंघ लो यार, थोड़ा सा रुको। साइड। अरे भैया जा रहा हूँ यार दुकान पे, तबीयत खराब है मेरा। तो मेरा पाद सूंघ के तबीयत बराबर हो जाएगा। दवाखाने में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नहीं सूंघना? सूंघ लो यार, थोड़ा सूंघ लो यार। ओ भाई भगवान। चाचा जी, कहाँ से आए हो? हम इधर के। इधर के हो? हाँ। तो मैं ना, सब लोग मुझे बोलते रहते कि आपका पाद सूंघते हैं ना तो मज़ा आ जाता है। अच्छा, हाँ बराबर। तो क्या आप भी मज़ा उठाना चाहते हो? क्या आप मेरा पाद सूंघ के मज़ा उठाना चाहते हो? ऐसा कैसा? हम तो नहीं, मज़ा तो कैसा उठाएंगे? क्या मतलब मैं ऐसा पाद मारूंगा, फिर हाँ। आप सूंघेंगे तो मज़ा आ जाएगा आपको। हाँ। तो पाद दूँ? आपका ये आपको कोई दिक्कत नहीं है? कोई क्या दिक्कत है? मतलब आप पाद सूंघ लेंगे? उसमें क्या है, सबको है, ऊपर वाले ने किया। मतलब ऊपर वाले ने पाद दिया क्या हो तो हाँ, ऐसे ही बात बोलने का। तो पाद दूँ? हाँ। कैसा लगा सर? कुछ मज़ा आ गया? गैस निकल जाता। मज़ा आ गया? मज़ा आ गया। फुर्ती आ गई शरीर में? शरीर में एकदम मतलब मजबूती आ गई? मजबूती आ गई। देखा, मेरे पाद में इतना दम है कि लोगों को मजबूती भी आने लग गया। बराबर। तो सभी लोग बराबर बोलते हैं कि मज़ा आ जाता है। मज़ा आ जाता है। तो आपको मज़ा आ गया? हाँ, फिर ऐसा लग रहा है दिल गार्डन हो रहा है। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। कबड्डी नहीं। मैं मतलब मेरा पाद सुन के आपको मज़ा आ गया? ओ भाई, ये पहली बार सुन रहा हूँ मैं। अच्छी बात है। मतलब ऐसे ही पादता रहूँ फिर मैं? नहीं ऐसा नहीं। ऐसा वो नहीं? गैस रहता है वो। मतलब जब आया तब पादू, बस। और जब पादू तो सबको सूंघाऊँ हाँ, जैसे आपने सूंघा? चलेगा। आपको कैसा लगा? अच्छा लगा। मज़ा आ गया? मज़ा आ गया। फुर्ती आ गई शरीर में? अब तुम दौड़ के भी जा सकते घर पे। फिर सवाल ही नहीं। क्या बात है यार, मतलब आज पता चला मेरे पाद में इतनी ताकत है। ताकत है। मज़ा आ गया चाचा जी। बहुत बढ़िया आदमी हो। एक नंबर। वो कैसे है मालूम क्या? हम लोग ना वीडियो बनाते हैं उधर, अच्छा। ऐसे यूट्यूब के लिए डालने के लिए। तो यार सर जी, आपने बहुत ही बढ़िया एक्सप्रेशन दिए। मतलब ऐसा, एक नंबर, कोई अड़चन मतलब कोई पादे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती? प्रॉब्लम नहीं। ये ऐसी सोच होनी चाहिए। कैसे हाँ। लोग पादते तो उससे दूर भाग जाते हैं। दूर तो भाग आप जाते हैं, मतलब ठंडा चीज लगता है, ऐसा बेकार लगता है। बढ़िया ऐसा आदमी। कुछ नहीं। एक बार पाद लूं? हाँ, एक नंबर। मज़ा आ गया? मज़ा आ गया। उधर हाई कर दो। चलो चाचा, धन्यवाद, आपको मिलकर मजा आया। तो यार गाइस, कैसा लगा ये प्रैंक? अच्छा लगा ना? अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना है दोस्तों। कर दो यार, तुम्हारे भाई का चैनल है। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा कमेंट में जरूर बता देना है। मैं मिलता हूँ आपको ऐसे ही कॉमेडी भरे तूफानी वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ध्यान रखना दोस्तों। लव यू गाइस।